यो तो भाई वेलकम है, लेकर आया ट्विक्स्टर क्लिप्स कैप्टन अमेरिका की यानी स्टीव रॉजर्स की कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर से। तो भाई वैसे ये कोई मैंने ऐसा नहीं है कि पूरी मूवी से जो है कैप्टन अमेरिका ट्विक्स्टर क्लिप्स मैंने बना दिए, बट जो वो हेलीकॉप्टर वाला सीन था जो लोगों को बहुत बढ़िया लगा था, मैंने फ़िलहाल उसकी ट्विक्स क्लिप बनाई है। एंड इसके बाद मैं शायद बकी की ट्विक्स क्लिप बनाऊँगा एंड फिर जाके मैं कैप्टन अमेरिका की भी ट्विक्स क्लिप लेके आऊँगा। बाकी फ़िलहाल के लिए आप ये वाला सीन के ट्विक्स क्लिप भी इंजॉय करो एंड मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहूँगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।